प्रेगनेंसी के दौरान सर्दी, खांसी, जुकाम से आप कैसे बच सकती हैं? आपको रात को सोने से पहले गुनगुने दूध में हल्दी मिलाकर पीने हैं। इसमें कुछ ऐसे एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो आपको सर्दी, खांसी, जुकाम से बचाए रखते हैं। तुलसी और अदरक वाली चाय का सेवन आप कर सकते हैं। आप गुनगुने पानी में शहद और नींबू का रस डालकर उसका सेवन करिए, उससे भी आपको काफी राहत मिलेगी। आपको सिर्फ और सिर्फ गर्म पानी पीना है। लहसुन की एक कली भी आप दिन भर में खा सकती हैं। इसमें एंटीवायरल गुण होते हैं जो आपको सर्दी, खांसी, जुकाम से बचाए रखते हैं। आप गुनगुने पानी में नमक डालकर पिंच ऑफ उसके गरारे कर सकते हैं, उससे भी आपको सर्दी, खांसी, जुकाम में राहत मिलेगी। आप भुने हुए अदरक में शहद डालकर भी खा सकती हैं, लेकिन कम क्वांटिटी में, क्योंकि अधिक क्वांटिटी में खाना बहुत ज्यादा गर्म हो सकता है।